नमस्कार स्टूडेंट। क्या आपकी भी शॉर्ट हैंड लिखते वक्त 30 की स्पीड पर पेन रुकने लगती है? एमपी हाई कोर्ट असिस्टेंट ग्रेड 3 और आईटीआई पेपर में सिलेक्शन चाहिए? तो अब डरना बंद करो दोस्तों और 30-35 WPM की सुपर डिक्टेशन मेरे साथ लिखना शुरू करो। डिक्टेशन 5 सेकंड बाद शुरू होगी। 5, 4, 3, 2, 1 स्टार्ट। महोदय, परस्पर ना लड़ो। हम लोगों के अतिरिक्त जो कोई भी इसे देखता है उसे बुरा कहता है। महाशय जी, आप किसी की मुसीबत को क्या जाने? हमको तो सिर्फ परमात्मा का ही भरोसा है। यदि वह सहायता न करता तो अब तक मैं तुम्हारा शिकार बन गया होता। कौशल से कई मेंबरों ने जेल का निरीक्षण कर आने पर अपनी राय पेश कर दी। आज के साधारण जलसा में कई प्रश्नों पर अच्छा वाद विवाद रहा। नगर में जल, बिजली, जेल आदि के प्रबंध पर बहस सही रही। इस किस्म का कोई अच्छा उदाहरण खोज निकालें। सुबह उठकर सबक याद करना चाहिए, यह जीवन के लिए जरूरी है। विद्या से संबंध रखने वाले समाज को इस ओर सब लोगों का ध्यान खींचना चाहिए। वह यहाँ वहाँ जहाँ कहीं भी हो सका गया, पर मार खाने के सिवा और कुछ नहीं पाया। ईश्वर
स्वतः कुछ नहीं करता, कौमा, लेकिन वह हमारे, तुम्हारे या उनके द्वारा सारा काम कराता है। उसने उसकी कलम और उसकी स्याही से आप कई तस्वीर खींची, ना तुमको बुलाया, ना तुम्हारे पास आया। ऐसा काम ना करो कि लोग बुरा कहें। ईश्वर से जरा डरो। शासक को रात डैश दिन बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ता है, कौमा, शासन करना कुछ खेल नहीं है, फुल स्टॉप। लालची आदमी सदा मारा जाता है, फुल स्टॉप। स्टूडेंट, यह है डिक्टेशन आईटीआई के बिगनर स्टूडेंट के लिए, और मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की जो असिस्टेंट ग्रेड 3 की टाइपिंग टेस्ट होना है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसकी आप बार बार प्रैक्टिस करें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। यदि क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक करें, कमेंट करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको डेली क्लास प्रोवाइड होती रहे।